अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप देख रहे हैं टेक्निकल 322 और आज हम बात करेंगे माइक के मतलब। बहुत ही आला क्वालिटी है उसकी माइक की। वो हमने जाना प्ले स्टोर के अंदर। प्ले स्टोर के अंदर जाके सर्च बार में लिखना है ECHO। ये हमारे पास आ गया इको। ऑलरेडी मैंने पहले से किया हुआ है और इसको करते हैं हम ओपन। हम बैक जाते हैं यहाँ से। ये मेरे पास पड़ा हुआ है इको। ऐसे आ जाएगा, डाउनलोड करोगे तो राइट साइड में ऊपर जाना है, डॉट के ऊपर क्लिक करने के बाद हमने सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाके रिकॉर्ड बटन पे जाना है और इधर दो ऑप्शन मिलेंगे, होल्ड टू रिकॉर्ड, टैप टू रिकॉर्ड। और हमने टैप टू रिकॉर्ड करना है। और नीचे आ गया इको इफेक्ट, ये ऑफ मिलेगा, हमने इसको ऑन करना है। और सबसे नीचे और उसके नीचे आ जाएगा इको वॉल्यूम, ये हमने 10% पे रखना है। और इसके नीचे आएगा इको डिले, ये हमने रखना है 0.1 के ऊपर। तो ये हमारी सेटिंग हो चुकी है और इसके बाद चलते हैं हम रिकॉर्डिंग की तरफ। और यहाँ से हम रिकॉर्डिंग करते हैं और ये रिकॉर्डिंग देख के आप सब दोस्त बताना कैसी है ये रिकॉर्डिंग, इको माइक कैसा है, इसका रिकॉर्डिंग का रिज़ल्ट कैसा है। और आप सब भाई बताने का इसका। और इसको अभी यहाँ से इसको स्टॉप करने का है। स्टॉप करने के बाद स्टार के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाके रिकॉर्डिंग पे जाना है और इधर मैंने और भी रिकॉर्डिंग की हुई हैं। और इसके ऊपर जाना है, नीचे जाना है सेव के ऊपर। और यहाँ दो ऑप्शन मिलेंगे, सेव ओरिजिनल रिकॉर्डिंग, सेव विद इको इफेक्ट। तो हमने इको इफेक्ट के ऊपर करना है क्लिक और नीचे से कर देना है ओके। तो ये हमारे पास इधर सेव हो चुकी है। तो चलें इसको सुनते हैं कैसी है ये रिकॉर्डिंग। अभी ये चल रहा है तो इस वजह से नहीं ओपन नहीं हो रही है। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम इसकी रिकॉर्डिंग आपको बताएंगे करके। तो जो भाई हमारे चैनल पे नए हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक कमेंट ज़रूर किया करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, क्योंकि नई नई इन्फॉर्मेशन वीडियोज़ आप तक